Hello everybody, Sugandha here. Welcome to my channel. In this tutorial, I'll discuss how to plot drawing in AutoCAD. AutoCAD mein kisi bhi drawing ko print karne ke liye, you have 2-3 options. So the first option would be in this application bar. Agar aap is application bar pe click karte ho, aap niche yahan pe scroll down a bit and you will see this option of print. If you click on it and see for the option plot. So this is the option which will take you to the settings for printing your drawing. Another option is in this quick access menu bar. Quick access menu bar में आपको plot वाला icon choose करना है and simply if you click, it will take you to the setting option. ये अगर आपको plot वाला option यहाँ पे नहीं visible है, तो आपने इस icon पे click करना है and यहाँ पे जितने भी options आपको दिख रहे हैं, जो भी यहाँ पे tick हैं, those are visible on the quick access menu bar. अगर यहाँ से आपका this option, plot वाला option untick है, तो आपको ये वो वाला ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल नहीं होगा. सो मेक श्योर दैट ऑप्शन इज मार्क्ड टिक. अनदर वे वुड बी जस्ट टाइपिंग प्लॉट इन द कमांड बार एंड जस्ट प्रेस एंटर. व्हेन यू प्रेस एंटर द सेम सेटिंग पेज विल अराइव एंड यू कैन गो फॉर द प्रिंटिंग. एंड द लास्ट ऑप्शन वुड बी सिंपली यूजिंग द की कंट्रोल प्लस. All you need to type is Control P and the setting page will appear. Now let's see what is the procedure to actually print your drawing. सबसे पहले आपको यहाँ पे option नजर आ रहा है page setup में name का. ये option इसलिए है, for example अगर आपने कोई अपना drawing बना के इसको save किया हुआ है, उसकी page setup आपने पहले ही कर दिया है and you have given it a name, तो वो name आपको यहाँ पे show हो सकता है, आप यहाँ से आप add कर सकते हो, तो वो जो भी settings आपने already इसकी कर रखी होंगी वो आपको यहाँ पे show हो जाएंगी. अगर आपने कोई page setup नहीं कर रखा है तो आपने सीधा printer plotter पे जाना. तो this is the option printer plotter. Obviously अगर आपके computer के साथ या आपके laptop के साथ printer attached है तो आपको यहाँ पे options नजर आएंगे. For example, this Canon printer is available right now. तो ऐसा कोई भी printer जो आपका connect होगा with your PC or your laptop, that option will appear. आपने simply उस पर click कर देना. Otherwise, if you want to save the file in other formats so that you can print it out later, आपके पास option है AutoCAD PDF file का. You have 2-3 options for the PDF file. And similarly, you have option for JPG file. तो आप इसमें से कोई भी option choose कर सकते हो अपनी file को इन formats में save करने के लिए, so that you can take out the prints later. तो फिलहाल I'll choose the option AutoCAD PDF high quality print. So after choosing this option, you'll go to the next option that is page size. Obviously, जिस भी paper size पे आपने print निकालना है, वो options आपको यहाँ पे available होंगे. So just click on this option and जो भी paper size आपको choose करना है, you can find that out. For example, मुझे A4 sheet पे print out निकालना है, तो I'll just click on A4 size which is given over here. एक obviously landscape mode में होगा और एक portrait mode में होगा. तो आप इसमें से कोई भी option choose कर लीजिए, बाद में हम landscape और portrait वाला option choose कर सकते हैं जो यहाँ पर available है. So we'll come to that later. Now let's see this plot area option over here. ये जो option है, इस option में आप वो area select करते हो जिसको आपने print करना. So the best option out of these 4 is the window option. आप simply window option पे click करो and you have your drawing in front of you. आपने क्या करना है, आपने simply एक corner पे click करना है, अपना mouse move करना है and दूसरा point click करना है. Basically आप एक window create कर रहे हो जिस window के अंदर अंदर वाली drawing आपको print करनी है. So just click that window and वो जो window आपने create की है उसके अंदर वाली drawing जो है उसका preview आपको यहाँ से show होगा. So just click on this preview, you have the preview in front of you. अब ये आप drawing देखिए थोड़ा सा left side हो रखी है, तो आप इधर से cross कीजिए and go for the option center the plot. ये जो option है, ये option जो आपकी drawing है उसको page के center पे कर देता है. दो ऑप्शंस हैं, या तो आप यहाँ से मार्जिन दे सकते हैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की, या आप सिंपली सेंटर द प्लॉट वाला ऑप्शन क्लिक कीजिए विच इज द मोस्ट फीजिबल वन एंड यू सी द प्रीव्यू. हियर द ड्राइंग इज एट द सेंटर ऑफ योर पेज. नाउ अगर आपको लैंडस्केप चाहिए या पोर्ट्रेट चाहिए
वो आपकी मर्जी है। उसके लिए आप यहाँ से ऑप्शन ड्राइंग ओरिएंटेशन वाला ऑप्शन चूज कर सकते हो। पोर्ट्रेट का मतलब होता है कि ड्राइंग वर्टिकली प्रिंट होगी, लैंडस्केप का मतलब होता है कि ड्राइंग हॉरिजॉन्टली प्रिंट होगी। सो पोर्ट्रेट वाला ऑप्शन अभी आपने देखा, लेट्स सी हाउ इट गोज विद द लैंडस्केप मोड। गो फॉर द प्रीव्यू एंड सी, दिस इज द लैंडस्केप मोड। इफ यू ओके विद इट, गो फॉर इट। नाउ जो मेन पार्ट है किसी भी ड्राइंग का, दैट इज द प्लॉट स्केल। जब भी हम ऑटोकैड में कोई ड्राइंग करते हैं, हम मोस्टली 1:1 स्केल पे काम करते हैं। 1:1 स्केल का मतलब है ट्रू स्केल। ट्रू स्केल इज द स्केल जिसमें दोनों वैल्यूज सेम है। फॉर एग्जाम्पल, इफ देर इज अ रूम ऑफ 14 फीट बाय 12 फीट, तो आप अपनी ड्राइंग पर भी 14 बाय 12 फीट का ही रूम प्लॉट कर रहे हो। दैट इज नोन एज 1:1 स्केल। ना ही आपने रिड्यूस किया है, ना ही आपने एनलार्ज किया है। तो जब हम 1:1 स्केल पे काम कर रहे हैं और हम उसी ड्राइंग को सेम स्केल पे अगर प्लॉट करेंगे, तो वो ड्राइंग जो है आपकी A4 साइज या A2 साइज या जो भी साइज आप चूज कर रहे हो पेपर का, उस पर प्लॉट नहीं होगी। इट डिपेंड्स कि आपकी जो भी डिस्टेंस वैल्यू है वो उस पेपर साइज के अंदर है या उस पेपर साइज से बड़ी है। सो ऑब्वियसली कोई भी ड्राइंग जिसकी यूनिट्स जो है वो पेपर साइज से ज्यादा है, उसका स्केल जो है रिड्यूस करने की जरूरत है। तो आपने क्या करना है यहाँ पे प्लॉट स्केल में, यू हैव टू ऑप्शंस। फर्स्ट वन इज फिट टू पेपर एंड द सेकेंड वन इज कस्टम। फिट टू पेपर का मतलब है जो भी आपने ड्राइंग बनाई है, जिस भी यूनिट पे बनाई है, वो अपने हिसाब से आपके चूज किए हुए पेपर साइज के हिसाब से उसको फिट कर देता है पेपर पे। एंड आपके सामने यहाँ पे स्केल शो हो रहा है 1:1.525। दिस इज बेसिकली रिड्यूसिंग स्केल। 1:x जो होता है वो रिड्यूसिंग स्केल होता है, 1:x जो होता है वो एनलार्जिंग स्केल होता है। फॉर दिस आई विल मेक अनदर ट्यूटोरियल। सो द बेस्ट ऑप्शन इज फिट टू पेपर। पर अगर आप कस्टम ऑप्शन चूज करना चाहते हो, तो आप यहाँ से फिट टू पेपर वाला ऑप्शन अनक्लिक करोगे। दिस कस्टम बार विल गेट एक्टिवेटेड। अब आप अपना कोई भी, जो भी आपको अपनी तरफ से स्केल चूज करना है, यू कैन डू दैट। अदर देन दैट, आप मैनुअली भी अपनी तरफ से स्केल लिख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, आपका स्केल है 1:10, सो यू विल सिंपली टाइप 1 ओवर हियर एंड हियर यू विल टाइप 10। सो आप अपनी मर्जी का कोई भी स्केल दे सकते हो। तो यहाँ पे दो तरह की यूनिट्स है, एमएम और इंचेस। अगर आपने कोई भी आर्किटेक्चर ड्राइंग बनाई है विच आर मोस्टली इन फीट इंचेस, तो आप यहाँ से इंचेस यूनिट चेंज कर सकते हो एंड यू कैन गिव द पर्टिकुलर स्केल यू वांट टू गिव। फॉर एग्जांपल, द स्केल इज 8 फीट इज इक्वल टू 1 इंच, सो फॉर दैट यू कैन डू इट एज 1:96 यूनिट्स, बिकॉज 1 फीट इज इक्वल टू 12 इंचेस एंड 8 फीट इज इक्वल टू 96 इंचेस। सो दिस स्केल इज अ रिड्यूसिंग स्केल दैट टेल्स कि 8 फीट की लाइन जो है वो आप 1 इंचेस में शो करो। तो दिस इज समथिंग अबाउट द स्केल। तो आपको जो भी ऑप्शन इसमें से चूज करना है, फिट टू पेपर वाला या कस्टम वाला, यू कैन चूज एंड यू कैन प्लॉट योर ड्रॉइंग। आफ्टर दिस, दीज आर सम ऑफ द ऑप्शंस, लाइक आपने क्वालिटी कैसी रखनी है या आपने कौन सा विजुअल स्टाइल प्लॉट करना है। ये मेनली तब आएगा जब आप कोई 3D ड्राइंग प्लॉट करते हो, बिकॉज राइट नाउ आई एम प्लॉटिंग अ 2D ड्राइंग, सो इसमें विजुअल स्टाइल चेंज करने की कोई भी जरूरत नहीं है। इसके अलावा यू हैव दीज प्लॉट ऑप्शंस, इसमें से जो भी ऑप्शन आपको जरूरी है फॉर प्रिंटिंग योर ड्राइंग, यू कैन चूज। फॉर एग्जांपल, प्लॉट द ऑब्जेक्ट लाइन वेट। लाइन वेट होता है अगर आपने कोई भी लाइन को थिकनेस प्रोवाइड की हुई है, अगर वो थिकनेस आप चाहते हो कि प्रिंटिंग में भी आए, फॉर दैट यू नीड टू मार्क दिस ऑप्शन टिक। एंड ट्रांसपेरेंसी, अगर आपने किसी भी लाइन पे ट्रांसपेरेंसी दी हुई है एंड आप चाहते हो कि वो लाइन प्रिंटिंग में भी उतनी ही ट्रांसपेरेंट शो हो, तो आप यहाँ से उसको भी टिक कर लोगे। एंड आफ्टर दीज ऑल सेटिंग्स, यू जस्ट नीड टू प्रेस ओके। जब आप ओके प्रेस करोगे, तो ऑब्वियसली आपके सामने ये ऑप्शन आएगा सेव करने का, क्योंकि मैंने जो ऑप्शन चूज कर रखा है वो है ऑटो कैड PDF हाई क्वालिटी। मतलब मैं अपनी ड्राइंग को एक PDF फॉर्म में सेव करना चाहती हूँ। तो आप यहाँ पे कोई भी नाम दे दो अपनी ड्राइंग को एंड गिव द लोकेशन वेयर यू वॉन्ट टू सेव एंड जस्ट सेव दैट फाइल, एंड आपकी PDF फॉर्म में वो फाइल सेव हो जाएगी। सो आपके पास जो भी PDF व्यूअर होगा, उसमें आपकी फाइल ओपन हो जाएगी एंड दिस विल लुक लाइक दिस। आप इसको सेव कीजिए पेन ड्राइव में एंड यू कैन टेक इट टू द शॉप एंड टेक आउट द प्रिंट। सो दिस वॉज ऑल अबाउट प्रिंटिंग एंड ऑटो कैड। अगर आपको कोई भी डाउट है, डो नॉट हेजिटेट टू आस्क। यू कैन लीव योर क्वेश्चन इन द कॉमेंट बॉक्स बिलो।
डू चेक द डिस्क्रिप्शन बॉक्स जिसमें मैंने लिंक्स प्रोवाइड किए हुए हैं कुछ और ट्यूटोरियल्स के. यू कैन ऑल्सो फॉलो माई फेसबुक पेज दैट इज सॉफ्टवेयर क्लब. उसमें मैं सारे लिंक्स प्रोवाइड करती हूँ एंड कोई भी अदर इन्फॉर्मेशन अबाउट दी सॉफ्टवेयर दैट विल बी अवेलेबल ऑन माई पेज. स्टे ट्यून्ड बाय सब्सक्राइबिंग टू द चैनल एंड डू नॉट फॉरगेट टू हिट द बेल आइकन, क्योंकि वो ऑप्शन जो है आपको नोटिफाई करने में हेल्प करता है. जो भी वीडियो मैं न्यू अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको आ जाएगी. सो डू नॉट फॉरगेट टू डू दैट. कीप वॉचिंग. Thank you.